आज के वीडियो में वाटर फाउंटेन का कंप्लीट अनबॉक्सिंग करने वाले गाइस। सबसे पहले वाटर फाउंटेन को खोलेंगे गाइस। वाटर फाउंटेन में पहले तो सिवाय की वाटर फाउंटेन मतलब फ्रेम आती है और दूसरा मग्गा आता है। इसमें ये दो सामान आता है, अच्छे से पैक में आता है थर्माकोल में गाइस। सबसे पहले अपन को ये जो फ्रेम रहती है इसे मग्गे के ऊपर प्रॉपर तरीके से जमाना होता है। उसके पहले सबसे ज़्यादा लोगों को ये समस्या आ रही होती है कि इसे प्रॉपर तरीके से कनेक्ट कैसे करते हैं। तो कनेक्ट गाइस ऐसे करते हैं कि जो फ्रेम होती है, फ्रेम का एक पाइप होता है, उसे मोटर के साथ कनेक्ट करना होता है। तो कनेक्ट कर दिया और फिर प्रॉपर इसे मग्गे के ऊपर प्रॉपर रख देना होता है। रख देने के बाद अपन को फिर पावर सप्लाई कर देना होता है। बस वही इतना ही था आज के वीडियो में।